गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ जेब्रॉनिक का जो मैंने स्पीकर खरीदा हुआ था 5.1 चैनल का, जो कि मैंने अभी 1 वीक बिफोर ही मैंने इसका वीडियो डाला था। आफ्टर 1 वीक मैंने कुछ यूज़ेस किए हैं। मुझे काफ़ी अच्छा इसका फीडबैक लगा एंड आप लोगों की रिक्वेस्ट पे मैं इसका किस टाइप का साउंड आ रहा है, कैसे क्या क्या वर्क करेगा, सारी चीज़ों के लिए मैंने एक नया वीडियो बनाया हुआ है। आपको मैं इसका साउंड की क्वालिटी भी दिखाऊंगा, इसमें कैसी साउंड क्वालिटी आ रही है एंड कैसे कैसे इसको कनेक्ट करना है, वो सारी चीज़ें भी आपको बता दूंगा मैं। इसमें देखिए कनेक्शन के लिए क्या है दैट कि पीछे में आपको टोटल सेंटर स्पीकर जो आपका है उसमें लेफ्ट एंड राइट एंड सेंटर स्पीकर तीनों के तीनों ही केबल्स दिए गए हैं। वो आपको नॉर्मली क्या करना है, अपने वूफर के पीछे साइड में कनेक्ट कर देना है। कलर कॉम्बिनेशन दिया हुआ है तो कलर आप इजीली वहाँ से देख के कनेक्ट कर सकते हो। बाकी रहा दो स्पीकर साइड के जो हैं, जो अभी आपको फ्रंट में दिख रहे हैं, वो एक्चुअली में मुझे दूसरी जगह प्लेस करने होते हैं, लेकिन अभी एट प्रेजेंट मेरे पास प्लेसमेंट के लिए जगह नहीं है। मैंने प्लेस नहीं किया हुआ है बिकॉज मेरा घर अभी रेनोवेट हो रहा है। मैंने जस्ट फ्रंट पे ही रख दिया हुआ है। तो मैं आपको बाकी रहा उसके बाद से कि दैट आपको कनेक्शन कैसे करना है टीवी के साथ में। तो टीवी में देखिए इसमें HDMI ARC दिया हुआ है। HDMI ARC ये होता है दैट टीवी से आपको साउंड का आउटपुट आएगा, जो कि आप अपने वूफर में इनपुट साउंड के मोड में कनेक्ट करोगे। मैंने क्या किया है कि इसके में मेरा जो टीवी है रियलमी का टीवी है। रियलमी की टीवी में HDMI पोर्ट 1 पे मैंने HDMI को कनेक्ट कर दिया है और स्पीकर पे कनेक्ट कर दिया। तो इससे बेनिफिट मुझे ये हुआ है दैट कि मैं जैसे ही टीवी का वॉल्यूम अप डाउन करता हूँ तो मेरा स्पीकर ऑटोमेटिक चेंज होता है। आपको मैं दिखाता हूँ कंपैरिजन। देखिए ये जो मेरा है टीवी का रिमोट है, देख सकते हैं आप। मैं इसे प्लस कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं इधर साइड में दैट्स देखिए यहाँ पे वॉल्यूम अप डाउन हो रहा है, राइट। ऐसे करके हम चेंज कर सकते हैं। ईज़िली यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी आपको इसका रिमोट का मैंने दिखा दिया ही था, जो रिमोट हमारा है। रिमोट में आप देख सकते हैं, मैं आपको एक बार जूम करके दिखाता हूँ, रुक जाइए। देखिए सारी चीज़ें इसमें दी हैं। ये हमारा वूफर के लिए है, सराउंडेड साउंड, सेंट्रल साउंड को प्लस माइनस करना, स्पोर्ट मोड, न्यूज़ मोड, म्यूज़िक, मूवी, सारी चीज़ें दी गई हैं। तो मैं आपको फटाफट से इसका साउंड टेस्ट दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखिए मैंने सामने एक वीडियो ओपन किया हुआ है, डॉल्बी एटम 5.1 सराउंडेड साउंड टेस्ट। मैं ओपन करता हूँ इसको एंड वॉल्यूम भी मैं प्लस कर देता हूँ। वॉल्यूम इसमें बहुत अच्छा दिया हुआ है, मैं फुल वॉल्यूम कर रहा हूँ। हमारा ये वीडियो भी कंप्लीट हो गया, आपने साउंड देखा होगा। नेक्स्ट एक और वीडियो में प्ले करके आपको दिखाता हूँ दैट इसमें कैसा आपको इफेक्ट दिखता है। Center, right front, right, right surround, back, left surround, left, left front.
इसमें एक्चुअली इन्होंने 8 बहुत ही सेटअप जो है 8 स्पीकर्स का है। सो इतना हमारा सेटअप ऐसा है नहीं। तो मैं आपको दूसरा साउंड दिखाता हूँ, ये देखिए आप। एक्चुअली मैं आपको ढंग का दिखाता हूँ, रुक जाइए, कुछ मज़ा नहीं आया इसमें। डॉल्बी एटम्स बॉलीवुड सॉन्ग्स में नहीं प्ले कर सकता फॉर कॉपीराइट्स। सो Dolby Vision is cinema HDR that brings TV to life with dramatic imaging, astonishing brightness, color, contrast. Dolby Atmos puts you inside the action with bigger, more encompassing sound that fills your room, even overhead. Now, experience the power of Dolby Vision and Dolby Atmos. सो देखते सकते हैं कि कितना बढ़िया साउंड है इसका। एंड आप इसको अगर अच्छे से प्लेस कर देते हैं साउंड लाइक जो लेफ्ट एंड राइट साइड के स्पीकर है पीछे साइड में, तो सराउंडेड साउंड रियली में बहुत मज़ा आएगा आपको। और मैं आपको देखता हूँ और क्या क्या हमारे पास ऑप्शंस हैं। ये हम एक बार प्ले करके देखते हैं, रुकिए। नहीं तो प्ले किया ही है अभी, इसको देखते हैं। ये वीडियो देखते हैं कैसा आपका वर्क करता है। क्लियरिटी देखिए टीवी की एंड साउंड देखिए। मैं फुल कर देता हूँ वॉल्यूम को। Seriously. I tell myself, they cannot touch me. आप इसमें कभी भी कोई मूवी देखोगे ना, रियली में बहुत ऑसम एक्सपीरियंस रहेगा। म्यूज़िक इज़ ऑल्सो एंड सफिशिएंट है। मेरा जो हॉल है काफ़ी बड़ा एरिया है, अप्रॉक्स 15x20 में है, बट सीरियसली मुझे बिल्कुल भी साउंड की कमी नहीं है। मैं 25-20 पे भी चलाता हूँ तो मुझे बहुत बढ़िया साउंड मिलता है, सफिशिएंट रहता है, उससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आई मीन 40 का मैक्सिमम है। 40 पे अगर मैं ले जाऊँ तो मुझे ये लगता है दैट सोसाइटी वाले मुझे ना बाहर कर दें। सो बहुत ही लाउड साउंड है। मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, आगे देखते जाइए। They are long dead. दोस्तों कैसा लगा आपको? एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगा, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। ज़्यादा से ज़्यादा जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर रहेंगे उतने ज़्यादा व्यूज़ जाएंगे और
प्लीज़ हेल्प करिए मुझे अच्छे से अच्छे अपने इस चैनल को बनाने के लिए। आप लोग के सब्सक्राइब करने से ही मुझे अंदर से कॉन्फिडेंस आएगा और मैं और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाऊंगा और अच्छी अच्छी चीज़ें आपको लाके दिखाऊंगा। सो अभी के लिए इतना ही। बाकी थैंक यू वेरी मच मेरा वीडियो देखने के लिए। प्लीज़ डू शेयर, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।